वेलकम टू निकिता गणित चैनल। अभी तक हमने देखा कि एक्चुअली फ्रिक्शन होता क्या है, वो कैसे ओरिजिनेट होता है, ओके, कौन से फैक्टर्स उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ये हमने सब लास्ट लेक्चर में देखा है। इस लेक्चर में हम लोग देखेंगे कि एक्चुअल फ्रिक्शनल फोर्स का नेचर क्या होता है और उसके एडवांटेज डिसएडवांटेज क्या है और हम लोग फ्रिक्शन को कैसे रिड्यूस कर सकते हैं। ये सब चीज़ें हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो नेचर ऑफ फ्रिक्शनल फोर्स में एक्चुअली क्या है कि उसमें कौन कौन से फोर्सेस इंक्लूड हो रहे हैं, ये हमें देखना है। फॉर दैट वी आर कंसिडरिंग हियर ए रेक्टेंगुलर ब्लॉक which set rest on a table or on horizontal surface and having pulley at one end of the surface as shown in figure. The force acting on the block are four forces. First, weight of the block, normal reaction, then applied force, then limiting force of static friction. So these four forces included in the picture. So W for weight, N for normal reaction, F for applied force, and FS4 for static friction, limiting force of static friction. जैसे मैंने कहा कि हम लोग यहाँ पे कंसिडर कर रहे हैं कि एक ब्लॉक है वो टेबल पे है और इनिशियली वो रेस्ट में है, नॉट मूविंग पोजिशन, और उसके दूसरे एंड पे पुली है. So the forces acting on the block are, so sequentially, first is weight of the block acts vertically downwards direction and which presses the surface, okay, in downward direction. We can see in figure it's W. So whole weight of the body is acted vertically downward direction. So because of this, it presses some part of the surface. सिंपल है, जब हम लोग सोफे पे बैठते हैं तो अपना पूरा वेट वर्टिकली डाउनवर्ड एक्ट होता है. उसकी वजह से सोफे का कुछ पार्ट प्रेस हो जाता है. ओके, सो वेट ऑलवेज एक्ट्स वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन एंड द फोर्स एक्सर्टेड बाय द सरफेस ऑन द ब्लॉक इन वर्टिकली अपवर्ड डायरेक्शन इज कॉल्ड नॉर्मल रिएक्शन विच इज इंडिकेटेड बाय एन लेटर. वेट की वजह से जो सरफेस का कुछ पार्ट प्रेस हो रहा है वो एक दूसरा फोर्स एक्सर्ट कर रहा है ऑन द ब्लॉक, सो विच एक्टिंग अपवर्ड वर्टिकली अपवर्ड डायरेक्शन, सो कॉल्ड एज नॉर्मल रिएक्शन. एफ फॉर अप्लाइड फोर्स. सो ब्लॉक पे फोर्स अप्लाइड हो रहा है बिकॉज ऑफ वेट इन द पैन. सो ब्लॉक इनिशियली at rest position. So if applied force on the block is increases by increasing weight in the pan, okay, so by applying or increasing weight in the pan, force on the block increases. At particular value of applied force, block just start moving on the surface. This value of force is called limiting force of static friction. स्टैटिक फ्रिक्शन क्या है ये हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे. एफएस इज फॉर लिमिटिंग फोर्स ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन. नेम से ही पता चल रहा है. फ्रिक्शन का मीनिंग क्या है ये हमने लास्ट लेक्चर में देखा है. ये एक ऐसा फोर्स है जो मोशन को अपोज करता है. यहाँ पे पहले ब्लॉक एट रेस्ट पोजिशन में था. बाय अप्लाइंग सम एप्रोप्रिएट फोर्स ब्लॉक जस्ट स्टार्ट्स टू मूविंग. मतलब वो एक लिमिटेड फोर्स है जो स्टैटिक फ्रिक्शन को ओवरकम करता है और उसकी वजह से ब्लॉक मूव होना स्टार्ट करता है. सो नेम एज लिमिटिंग फोर्स ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन. इफ एन अप्लाइड फोर्स इज फर्दर इंक्रीजेस देन ब्लॉक इज स्लाइड कंटिन्यूसली विथ यूनिफॉर्म स्पीड ओवर द सरफेस. सच मिनिमम रिक्वायर्ड फोर्स इज कॉल्ड फोर्स ऑफ काइनेटिक फ्रिक्शन. ये काइनेटिक फ्रिक्शन क्या है ये भी हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे. बस इतना ध्यान में रखिए कि जो फोर्स ब्लॉक को पूरी तरह से मोशन में ला रहा है, स्लाइड करने में हेल्प कर रहा है, वो फोर्स ऑफ काइनेटिक फ्रिक्शन है. देन डिसएडवांटेज ऑफ द फ्रिक्शन.
Okay. It always resists the motion, so extra energy is required to overcome it. Friction produces a lot of heat in various parts of machines, so this leads to wastage of energy. So this is one of disadvantage of the friction, wastage of energy. Then noise production in machine is irritating and make pollution. दूसरा मेन डिसएडवांटेज ये है कि फॉरेस्ट में फायर्स हो जाता है बिकॉज ऑफ ड्यू टू फ्रिक्शन बिटवीन ब्रांचेस ऑफ ट्रीज. So these are 2-3 disadvantage of the friction. It have some advantage. We know friction is responsible for many types of motion. Okay, so friction enables us to walk freely. This is one of the advantage of friction. And brakes in car make use of friction to stop the car. Simple advantage है कि ये heat produce करता है when we rub our hand. So these are some disadvantage of the friction. Now, what can reduce friction? अगर फ्रिक्शन के कुछ डिसएडवांटेज है तो क्या हम उसको रिड्यूस कर सकते हैं? तो किससे कर सकते हैं? So for that, make the surface smoother, because rough surfaces produce more friction and smooth surfaces reduce the friction. So हम लोग को ज़्यादा से ज़्यादा करना है सरफेस को स्मूथर करना है. So lubrication is one way to make surface smoother and helps to reduce friction. Also, if we reduce force acting on the surfaces, then surface may be less depressed, so it can reduce the friction. मतलब हमें सरफेस पे कम फोर्स डालना है, तो कम डिप्रेस होगा, तो उसकी वजह से फ्रिक्शन रिड्यूस होगा. और इफ़ पॉसिबल वी कैन रिड्यूस कॉन्टैक्ट बिटवीन सरफेसेस, देन श्योर इट हेल्प्स टू रिड्यूस फ्रिक्शन. अगर सरफेसेस कॉन्टैक्ट में ही नहीं रहेंगे तो फ्रिक्शन होगा ही नहीं, सो इट कैन रिड्यूस फ्रिक्शन ऑफ कोर्स. आज की वीडियो में बस इतना ही. नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे व्हाट आर द टाइप्स ऑफ फ्रिक्शन, कौन कौन से टाइप्स है फ्रिक्शन के और वो फ्रिक्शन कैसे होते हैं, ये हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे. ओके, तो आज के लिए इतना ही. थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो.